है गमे शाम जिंदगी, है गमे शाम जिंदगी, चिराग हुस्नों के सुलगाए बैठे हैं। लकीर हंसी की ना हो नसीब मंजूर, हम गमों से महफिल सजाए बैठे हैं। तो रोजा तालियों से स्वागत कीजिए रोजा अहमद आवाज जी, नई दिल्ली से। सबसे पहले फ्लोरेंट पब्लिकेशन और चेतना मंच की पूरी टीम को मैं अपना हार्टिएस्ट कॉन्ग्रेचुलेशंस कहती हूँ। एक पूरा साल एक हिट के साथ बिताया। मैं चाहती हूँ कि आगे आने वाला टाइम भी बहुत बड़ा हिट हो, बहुत बड़ी सक्सेस हो। आप सब इश्क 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 कर रहे हैं, मैं भी बहुत इश्क पे लिखती हूँ, लेकिन मेरा इस बार लिखना जो है वो थोड़ा मुख्तलिफ है। सब किसी ना किसी इंसान के लिए, किसी महबूब के लिए, आशिक के लिए लिख रहे हैं। मैं थोड़ा चाय पर लिख देती हूँ। मौसम का तकाज़ा है। हाँ, मौसम का तकाज़ा है। तो दास्ताने चाय जोश से उबलती है और उफनती है, फिर छन कर प्याले में इतरा कर गिरती है। ये आबे हयात चाय है जनाब, हर एक चुस्की में हमारे लबों से घिरती है। डालो या चाहे ना डालो कोई महक भी, घर हो या दफ्तर हर जगह फिरती है। ये कोई मौसम नहीं समझती है जनाब, हर वक्त तलब में चूल्हे से हाथ घूमती है। संग अपने रूह का सुकून लिए चलती है, कांच के कप से कुल्हड़ तक में मिलती है। ये अमीरी फ़कीरी नहीं समझती है जनाब, हर हाथ आती है हर लब चूमती है। शिद्दते वफ़ा है इसके संग मुझे इस कदर, कलम रूह के बाद इसके लिए मचलती है। ये चस्के भी अपने खूब लगवाती है जनाब, हर सुबह ना मिले तो सर दर्द भी करती है। ये चाय की आदत मुझे मेरे पिताजी से मिली थी विरासत में। तो अगली कविता मैं दुनिया के तमाम जो हो चुके पिता हैं, हो रहे पिता हैं या होने वाले पिता हैं, उनके लिए समर्पित करती हूँ। पिता को दरख्त कहा, छत कहा, दुआ कहा, कठोर कहा, संघर्ष कहा, कहा विश्वास भी गया, कहा हिम्मत भी गया, और भी ना जाने क्या क्या कहा। काश कह दिया होता उसे सिर्फ पिता, तो शायद उसके कंधे का बोझ हल्का हो जाता। बच्चों के संग वो भी मुस्कुरा जाता। काश उसकी मजबूती को ना आका जाता, वो अपनी कोमलता से सबको दिखा पाता, तो शायद बच्चों संग बच्चा हो जाता। काश उसे उपमाएं ना मिली होती, ना नित पर्यायवाचियों से जोड़ा जाता। खुद को इंसान समझता तो शायद रोना, डरना, तकलीफ़ में कहराता, उसे शर्म या झिझक ना देता। देखो ना क्या कर दिया हमने, मैंने देखा है एक पिता को निर्जीव बनकर, अपने पिता को संसार से जाता देख। जब मैंने अपने पिता की अंतिम विदाई की, मैं दहाड़े मार मार कर रो रही थी, चिल्ला रही थी, मुर्दे को वापस बुला रही थी। लेकिन मेरे सामने एक मंज़र ये भी था, मेरे दादा से कहा जा रहा था, आप तो हिम्मत हैं हमारी, रोना नहीं, आप ढाल हैं, आप वो दरख्त हैं जिसकी एक डाली अगर अलग हुई है लेकिन शाखाएं अब भी आपसे जुड़ी हैं। मजबूती दिखाइए। काश उस पिता को सिर्फ पिता कहा होता, एक चुल्लू आंसुओं का भर उसे बहाने दिया होता और हमें डूब जाने। माहौल को ज़्यादा सीरियस नहीं रखूँगी। मौसम का तकाज़ा जैसे कहा, तो थोड़ा सा मन सावन के आगे आते ही मचल उठता है। तो इस सावन के लिए मैंने एक अपना स्त्री धर्म निभाते हुए एज़ यूजुअल एक कविता लिखी। कविता है अब के सावन। रिमझिम गिरे सावन जो अब, रंगोली बूंदों की मैं बनाऊंगी। रंग ना मिले मन भावन तो अब, रेत के कीच से ही रंग जाऊंगी। रोकूंगी ना मैं और ख़ुद को अब, रीत की पाजेब ना झनकाऊंगी। रसपान होगा सावनी बूंदों से तब, रूप घूंघट में और न छुपाऊंगी। रुलाई आँखों की वो धो लूँ अब, रेशमी बूंदों से केश सजाऊंगी। रचेगी अधरों पर अटखेली तब, रोम रोम सोंधी सुगंध लगाऊंगी। रहना नहीं बन चिरैया कैदी अब, रफ्तार पंखों को मैं दिलवाऊंगी। राहत
राहत लाएगी इस दिल को तब रब से ख्वाहिशें पूरी करवाऊंगी। रूठते हैं सब 100 बार रूठे, रमता जोगी सी मैं रम जाऊंगी। रोगी मन ही समझ ले चाहे, रांझे सी प्रीत में सावन से लगाऊंगी। ये मोहब्बतों का सिलसिला जब शुरू होता है तो शिकायतें भी संग लाता है। तो इस मौसम से मुझे जितनी मोहब्बत है उतनी शिकायतें भी हैं। तो उसी शिकायत पे मेरी अगली कविता है, कैसे पसंद कर लूँ मैं ये बारिश, जो मेरी आखिरी कविता भी है। वो अपने आने से पहले बादलों की रंगत उड़ा देती है, नीले संतरी आसमान में कालिख मिला देती है। शांत बहते बादलों में हाहाकार तक मचा देती है। टिप टिप की आवाज़ से कर आगाज़ बूंदों की चिल्लाहट से धरा को भिगा देती है। सड़कों पर जाम, पार्कों में कीचड़, लोगों को घर दफ्तरों में कैद करा देती है। छतरी वाले टीवियों तक का अपने रहने तक कनेक्शन उड़ा देती है। बताओ कसूर क्या जो ज़िद पे अच्छे भले पेड़ों को गिरा देती है। बेमौसम किसानों के दुश्मन हर मौसम झोपड़े वालों को डरा देती है। किताबी ज़िंदगी से चिढ़ होती है मुझे, सो चिढ़ जाती हूँ मैं बारिश से भी। शहरी होने का ठप्पा ना लगाना, आसान से शब्दों में मुझे समझाना। कितनी असरदार होगी सिफारिश की, कैसे पसंद कर लूँ मैं बारिश। थैंक यू सो मच मैम। बहुत खूब कहा आपने बारिश के बारे में।